अस्सलाम वालेकुम। करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो आज की वीडियो में हम आपको कैट होम फूड के बारे में बताएंगे। अगर आपने घर में कैट वगैरह रखी है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना। और ऐसे अच्छे अच्छे व्लॉग देखने के लिए, जानवरों के मुतालिक देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, ताकि बर वक्त हमारी वीडियो आप तक पहुँचती रहे। अगर आप लोगों ने घर में कैट रखी है तो आप लोगों को ये तो पता होगा कि जो सी कैट है वो कैट फीड बहुत ही शौक के साथ खाती हैं। वो आपको किसी भी मार्केट से मिल जाएंगी, जानवर वाली दुकान वगैरह से भी मिल जाएंगी। तो एक तो वो है, अगर आप उनको वो नहीं भी देते तो फिर भी आप उनको घर में और क्या क्या खिला सकते हैं, तो ये जानेंगे हम आगे, इसलिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखना। सबसे पहले अगर आप लोगों ने किटन अभी नया लिया है, अब आपको कोई आइडिया नहीं उसको हम कैसे ट्रीट करें, तो सबसे पहले आप अभी कैट फीड उसको ना, जब किटन छोटा हो ना, कोशिश करें उसको जो सी कैट फीड है वो थोड़ी सी कम दें, दिन में एक बार दें। तो सबसे पहले जो सा मिल्क है उसको हाफ बॉयल करके, वो थोड़ा नीम गर्म ही हो, उसको नीम गर्म करके, तो अगर आपका किटन छोटा है उसमें 1 चम्मच दूध का और 2 चम्मच पानी के हो, इस तरह आपने मिक्स करके उसको पिलाना है। अगर आप सिंपल दूध देंगे तो उसका जो सा स्टमक है ना वो भी ख़राब हो सकता है। दूसरी चीज़, वाइट राइस, घर में जो से चावल बॉयल करते हैं ना, वो भी आप अपने कैट को खिला सकते हैं, वो बहुत ही शौक के साथ खाती हैं। अगर आपका किटन छोटा हो तो छोटे छोटे पे उनको स्टार्ट कराएं, तो आगे वो इजीली खा पाएंगे। अगर आपका किटन बड़ा है तो उसको फिर खाने में थोड़ी मुश्किल हो सकती है, क्योंकि उसने पहले कभी ऐसे की चीज़ खाई नहीं होगी। नया नया किटन लिया तो इसको ये शुरू से स्टार्ट करा दे, ताकि आगे आपके लिए भी ईजी हो। अगर कैट फीड नहीं भी अगर मिली या कोई 2-3 दिन का लिए मसला हो गया, आप इजीली कैट को अपने ये खिला सकें। राइस है, आप इनको दूध के अंदर भी मिक्स करके दे सकते हैं, ये फिर भी बहुत शौक से खाते हैं। मैं वैसे आपको यही मशवरा दूंगा, आप कभी बड़ी कैट बाय ना करें। अगर जब भी करें छोटे किटन नहीं बाय करें, ताकि आप उसको खुद से जो सी आप उसको डाइट दें वो उसी पे लगा हो। तो कुछ ऐसे होता है जो सा उसका ओनर है, उन्होंने बड़ी कैट वगैरह रखी होती है, वो आगे सेल कर सकते हैं। ये हो सकता है उसने सारी ज़िंदगी ना उसको बस फीड पे ही गुजारा किया, उसको और कुछ ना खिलाया हो, इसलिए आपको दिक्कत हो सकती है बड़ी कैट को ये खिलाने के लिए। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, बड़ी कैट बाय कार भी लें तो उसके ओनर से लाजमी पूछे कि इसको आपने कौन कौन सी डाइट पे लगाया हुआ है, फिर उसी मुताबिक आप करें। कैट एक माह की है, तो अगर आपका जो सा किटन है वो छोटा है, बिल्कुल छोटा है अभी, तो आप उसको जैसे कि मर्जी खिला दें। उसको रोटी खिला दें, उसको चावल खिला दें, दूध पिला दें, उसको पिज़्ज़ा खिला दें, जो दिल करता है आपको खिलाए। जो से टेस्ट पे उसको आप लगाएंगे वो वैसे ही बड़ा होगा, वो ही चीज़ें पसंद करेगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ आप छोटी किटन ही बाय करें। आपकी कैट बड़ी भी होगी है, मिसाल के तौर पे आपके पास कैट फीड नहीं भी है, तो आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी यार, आप ये 1-2-3 लाख जाने हैं कैट फीड लाने में, तो आप उनको वो भी दे सकते हैं जो से आपने उनको छोटे होते हैं जो सा टेस्ट उनको दिया है, तो वो अपने अंदर डिजोल्व कर लेती हैं उस टेस्ट को, तो फिर वो खा लेती हैं इजीली, आपको कोई परेशानी नहीं होती। फिर अब तक मैंने आपको आपके किटन के लिए 2 चीज़ें बताई हैं, एक तो मिल्क बताया जो कि आप उसको दे सकते हैं, और दूसरा राइस। और आप लोगों को मैंने ये भी बताया मिल्क और राइस आप मिक्स करके भी दे सकते हैं। ये 2 चीज़ें तो मैंने आपको बता दी। तीसरी चीज़ है वो है योगर्ट, दही, यानी कि दही, जो वो स्पेशली ना जो सा बाजार से डिब्बा मिलता है ना दही का, वो ये बहुत ही शौक के साथ खाती है। आप घर वाला भी इनको दे सकती हैं, लेकिन वो जो सा डिब्बा मिलता है ना बाजार से, वो बहुत ही शौक के साथ खाती है। दही में भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन होती है, जो से इनको कैल्शियम प्रोटीन की ज़रूरत होती है वो सब इनको मिल जाती है दही से, क्योंकि आपको पता है दही वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद है। नंबर पर है रोटी। रोटी पे हल्का सा पराठा, जिसको आप पराठा भी कहते हैं, रोटी पे हल्का सा घी लगाओ, तो वो भी आप अपने किटो को खिला सकते हैं, वो बहुत ही शौक के साथ खाते हैं। मैं एक शॉप पे गया था, हाँ शॉप पे गया था, वहाँ से मैंने उनसे पूछा था, तो वो उनका किटन है ना इतना बड़ा हो गया, तो वो अब भी उसको ना दिन का एक पराठा खिलाते हैं। माशाल्लाह वो बहुत ही शौक के साथ खाता है, क्योंकि वो इसलिए खाता है जब उनका किटन छोटा था ना, तब से उन्होंने ना उसको प्रैक्टिस खिलाई हुई है, वो टेस्ट दिया हुआ है, इसलिए वो बहुत ही शौक के साथ खाता है। अगर आपका किटन बड़ा है, आप उसको अभी शुरू करवाना चाहते हैं, फिर वो नहीं खाएगा वो उसको, क्योंकि वो टेस्ट ही नहीं आया उसने, तो वो फिर बहुत ही मुश्किल होगी आपके लिए भी, तो वो फिर नहीं खा पाएगा। और 5वें नंबर पर जो सी कैट है ना, वो जो सा अंडा है ना वो बहुत शौक के साथ खाती है। हाफ बॉयल ज़्यादा आप कोशिश करें हाफ बॉयल ही अंडा दे, क्योंकि आप लोगों ने वो पिछला ब्लॉग मेरा देखा होगा, अगर नहीं देखा तो पहले वो देखे, फिर आपको पता चलेगा। मेरा जो सा किटन है ना वो भी बहुत शौक के साथ एग खाता है, तो यही है, एग को हाफ बॉयल करके दे दें। अगर कच्चा एग देना तो उसको आपने मिल्क के अंदर मिक्स करके ना अच्छे तरीके के साथ फिर दे, वो बहुत ही शौक के साथ खाते हैं। और अंडे के अंदर भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन्स होते हैं, आप लोगों को मालूम ही होगा मुझे। तो मैंने अब तक आप लोगों को
कैट्स की 5 पसंदीदा फूड्स के बारे में बताया। पहले नंबर पे आप लोगों को मैंने मिल्क बताया, दूसरे नंबर पे आप लोगों को मैंने राइस बताए और उबले हुए राइस जिसको बोलते हैं। तो तीसरे नंबर पर मैंने आप लोगों को योगर्ट बताया और चौथे नंबर पे आप लोगों को मैंने बताई वो घी वाली रोटी और 5वें नंबर पे एग सा, ये इनको बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तक मैंने आप लोगों को 5 चीज़ें बता दी हैं। वैसे मेरी यही आपसे राय है, कैटफिश से ज़्यादा बेस्ट है आप ना इनको ये घर की चीज़ें ही दें, लेकिन अगर आप लोग फिर भी कैटफिश देना चाहते हैं तो वो आप दिन में 1 या 2 बार दे सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को ये चावल, दूध वगैरह, अंडा इनके बारे में बताया और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को कहूँगा क्या कैट जो है वो चिकन पसंद करती है, बीफ हो या कोई भी चिकन हो। अगर आप लोग चाहते हैं मैं नेक्स्ट ये वाली वीडियो बनाऊँ तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और यार कमेंट में भी लाजमी बताएं कि मुझे ये नेक्स्ट वीडियो बनानी चाहिए या नहीं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।